सब्सक्राइब कीजिए थिंक लीडर चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक वीडियोस देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे कोडैक के T210 मॉडल के ट्राइपॉड की, जो कि 3-वे पैन एक्सिस है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने ट्राइपॉड मंगाया है वो अमेज़ोन से मंगाया है। तो ये काफ़ी बड़े कार्डबोर्ड के बॉक्स में है बेसिकली। तो मैं इसको आपको पहले कार्डबोर्ड की जो कंडीशन दिखाता हूँ कि जब बॉक्स की कंडीशन क्या है इस टाइम। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये पूरा बॉक्स जो है, यहाँ से मुझे थोड़ा सा टेम्परिंग सा लग रहा है, क्योंकि ये जो टेप दिख रही है आपको, ये थोड़ी सी वाइड है, मतलब कि बाहर को निकली हुई सी है, और ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने कुछ खोलने की कोशिश करी हो, या मुझे लग रहा है इस एरिया से। बट मैं अगर आपको पूरा दिखाऊं इसको, पूरा बॉक्स को, तो यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ से ऐसे हाथ पा के भी इजीली कोई निकाल सकता है, पर ऐसा कुछ निकाला नहीं लग रहा है। प्रोडक्ट लग रहा है मेरे को बीच में है, बट यहाँ से देख लीजिए कि यहाँ से थोड़ा सा लग रहा है मुझे टेम्पर सा करा गया है, क्योंकि यहाँ से काफ़ी फटा सा लग रहा है कि जानबूझ के फाड़ा हो किसी ने, और यहाँ से हाथ पा के आराम से हाथ चला जाएगा अंदर इसके, और ये मुझे टेम्पर से लगा। और यहाँ की जो टेप है ना, और बेसिकली जहाँ पे ये जो ट्राइपॉड का बॉक्स है ना, जो अंदर बेसिकली जो मेन बॉक्स है, वह यहाँ से बेसिकली मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी टेम्पर करा गया है यहाँ से। और क्योंकि जो बॉक्स का जो ट्राइपॉड का जो बॉक्स है ना, उसका भी जो कवर है बेसिकली, जो वो वहाँ से निकलता हुआ दिख रहा है अंदर से, कि ये चेक करा किसी ने अंदर हाथ डाल के या करके, क्योंकि वो पूरा कवर नहीं है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट करें मैं इसको ओपन करता हूँ। तो जैसे कि मैंने ये दोस्तों ये ओपन कर लिया है अभी, और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मुझे ओपन सा लग रहा है, तो देख लीजिए यहाँ पे ये इसका पूरा कवर नहीं है, और ये क्योंकि पूरा मैं बाहर निकालता हूँ एक बारी। तो बेसिकली ये देख लीजिए, ये कवर ओपन सा लग रहा है, और ये जो कि क्लोज़ होना चाहिए, इसको पूरा बंद होना चाहिए था। और बंद होने के बाद इसमें ये ऊपर टेप भी लगानी चाहिए थी, बट ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले तो दोस्तों ये है मोबाइल होल्डर स्टैंड, जो माउंट होगा इसके ऊपर कैमरा मोबाइल के लिए। और मैं इसको एक बार बाहर निकाल देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बैग के ऊपर कोडैक की ब्रांडिंग करी गई है, और यहाँ पे कोडैक का लोगो आप देख सकते हैं। और बैग भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है प्राइस के हिसाब से। और अभी मैं इसके बीच के कंटेंट देखता हूँ कि ट्राइपॉड की क्या कंडीशन है, और ये कोई टूटा वगैरह तो नहीं हुआ। तो बेसिकली ज़िप है ऊपर, ज़िप से मैं बाहर निकाल रहा हूँ इसको। ये है ट्राइपॉड कोडैक का T210 मॉडल, और इसको मैं साइड पे रखता हूँ एक बारी, और मैं इसको आपको दिखाता हूँ उसको एक बारी कि ये दिखने में कैसा है। ये काफ़ी प्रीमियम तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ये इंडोर यूज़ या फिर अगर आप यूट्यूबर हैं तो वो आपके लिए है। ये है इसकी सारी डिटेल्स। बेसिकली जो कोडैक का मैंने ऑर्डर करा था वो उसमें 160 सेंटीमीटर हाइट थी, बट इसमें 150 सेंटीमीटर है। जो मॉडल है वो आपको मैंने पहले बताया कि 210 है। जो वेट इसका है वो 1 kg है, और ये लोड कैपेसिटी इसकी 3.5 kg तक ये सपोर्ट करता है, मतलब कि DSLR का भी जो है वो सपोर्ट करेगा। तो बेसिकली मैं आपको इसकी ओवरव्यू दिखाता हूँ एक बारी कि इसकी हाइट कितनी आती है। मैं आपको हाइट दिखाता हूँ इसकी एक बारी। तो ये देख लीजिए, सबसे जो बिल्कुल स्टैंडर्ड है, ये ऐसे दिखेगा आपको। उसके बाद इसका जो मैं इसके हेड ऊपर कर सकता हूँ, तो ये ऊपर चला जाएगा इतना। और उसके बाद ये है सेकंड स्टेप जो इसका, और ये है लास्ट फाइनल स्टेप। आपको मैं कुछ इसके शॉर्ट्स दिखाता हूँ कि आप इसे कैसे कैसे 3-वे पैन मूवमेंट है उसके आप कैसे यूज़ करके आप शॉर्ट्स ले सकते हैं। तो फ्रेंड, देखने में तो ये ठीक ठाक है, और सेकंड स्टेप में आप ऐसा कुछ आपको देखने को मिलेगा, इतनी हाइट।
और जो इसका जो फाइनल स्टेप है वो भी आपको मैं दिखाता हूँ अभी, और इसकी क्लोज़र लुक देने की कोशिश करूँगा आपको मैं। ये कुछ ऐसा दिखता है जब पूरा सेटअप इसका ओपन हो जाता है, और उसके बाद मैं आपको क्लोज़र थोड़ी सी लुक देता हूँ इसकी। जो इसकी लेग्स हैं वो काफ़ी थिन होती जाती हैं जब तक लास्ट स्टेप खुलता है इसका। तो और मतलब कि आपको अच्छा फील होगा। बाकी इसकी जो ऊपर हेड की जो रोटेशन के लिए है वो काफ़ी अच्छा प्रीमियम, मतलब कि ये टोटल जो जिसकी स्टिक्स हैं वो एल्युमिनियम की हैं, और जो ऊपर से प्लास्टिक का यूज़ करा गया है। जो इसकी ग्रिप है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रिप के लिए है। और जो यहाँ पे सारा दिख रहा है ये है प्लास्टिक के बीच में जो इसके टाइट करने के लिए इसमें दिया गया है। और जो इसकी बेसिक्स जो सरफेस, और यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे हुक है, यहाँ पे आप वेट डाल के भी इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं। और मैं अगर सरफेस की बात करूँ तो ये ऑटो एडजस्टेबल है, आपकी जैसे मर्जी सरफेस पे ये ऑटो एडजस्ट हो जाएंगे। तो इस ट्रिक की मदद से आप इसको अगर इसको लूज़ करते हैं तो आप इसको वर्टिकली यूज़ कर पाएंगे काफ़ी स्टेबल। और अगर आप इसको लॉक कर देंगे तो ये बिल्कुल स्टेबल हो जाएगा, ये बिल्कुल नहीं हिलेगा। और अगर आप इस हेड को अगर रोटेट करेंगे, इसको लूज़ करेंगे बेसिकली, तो आप इसको हॉरिजॉन्टली मूव कर पाएंगे दोस्तों। और अगर आप टाइट कर देंगे तो इसको वर्टिकली लॉक हो जाएगा। और उसके बाद मैं बात करता हूँ टिल्ट की। तो टिल्ट के लिए आपको यहाँ से इसके स्क्रू लूज़ करना पड़ेगा, यहाँ से ऊपर से। और उसके बाद इसके जो यहाँ पे ऊपर है, इसको आप मूव करिएंगे हल्का सा, तो आपका पूरा जो DSLR या कैमरा आपने जो फ़ोन रखा हुआ है ये पूरा टिल्ट हो जाएगा ऐसे, जो कि स्मूथ काफ़ी प्राइस रेंज को कंसीडर करते हुए काफ़ी स्मूथ है जो। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसके प्राइस की। जो इसका प्राइस अमेज़ॉन पे है वो 1300 रुपीज़ है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा जहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। ये बहुत प्रोफेशनल नहीं है, बट आपको इंडोर यूज़ और यूट्यूब, अगर आप यूट्यूब कर रहे हैं और आप काफ़ी ट्रैवलिंग करते हैं, आपकी फैमिलीज़ फ़ोटोज़ लेना चाहते हैं, वीडियोज़ बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके लिए बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन है कम बजट में। और ये मुझे अच्छा प्रोडक्ट लगा क्योंकि कोडैक का है, और इसके आसपास भी जो दूसरे ब्रांड हैं उनके भी मिलते हैं, बट मुझे इसकी स्टेबिलिटी और इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी लगी। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए दोस्तों, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।